आइए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को उषा कंपनी के फूड प्रोसेसर का अनबॉक्सिंग वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसका मॉडल नंबर है FB3810 और 230 वोल्ट AC सप्लाई चाहिए इसके लिए, जो कि हमारे घर में है। तो चलिए देख लेते हैं अनबॉक्सिंग वीडियो और इसके अंदर क्या क्या चीज़ है, हम सभी कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। का MRP है 11,749, लेकिन मुझे अमेज़न से ये 9,000 में मिला है।